नमस्कार, मैं नारायण सिंह और आप देख रहे हैं डीडीपी न्यूज। डीडीपी न्यूज के खास बुलेटिन में आज राजस्थान सरकार के कैबिनेट मंत्री पर्यटन विभाग विश्वेंद्र सिंह आज भरतपुर से जयपुर जाते वक्त दौसा आरटीओ ऑफिस के सामने गाड़ी को ट्रॉली ने टक्कर मार दी, जिससे कि गाड़ी का पिछला हिस्सा पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया। वहीं मंत्री भी सुरक्षित बच गए व गनमैन एवं ड्राइवर को भी किसी भी प्रकार की कोई चोट नहीं आई है। सूचना पर दौसा एसपी प्रहलाद सिंह कृष्ण मौके पर पहुंचे, जहां पर मंत्री की दौसा एसपी ऑफिस कार्यालय लेके गए। देखते रहिए आगे की खबर और डीडीपी न्यूज से। पीछे से ट्रॉला ने क्या हुआ ये मुझे पता नहीं, शायद एस्कॉर्ट वालों को ज़्यादा मालूम होगा। एकदम से गाड़ी में टक्कर दी पीछे से, लेकिन आप लोगों की दुआएं हैं और सब ईश्वर का आशीर्वाद है, बिल्कुल सकुशल हूँ, कोई चिंता की बात नहीं है। क्यों भरतपुर से भी सर बार बार फोन आ रहे हैं, तो भरतपुर के लोगों को भी यही जवाब दे रहा हूँ कि आप लोगों की दुआएं हैं और ईश्वर की कृपा है कि कुछ में सब सकुशल हैं। ड्राइवर, गनमैन, मैं सब लोग सकुशल, कोई दिक्कत की बात नहीं। कलेक्टर साहब, एसपी साहब यहाँ पधारे, इसलिए आ गया था क्योंकि गाड़ी मंगाई थी, मुझे जयपुर पहुँचना है सीपी जोशी साहब को देखने, इसलिए मैं आप लोग आए। आप